ट्रैक्टर वाले भैया की छोटी सी गलती की वजह से ये टेम्पू उलट जाता। आइए शुरू से बताता हूँ। स्कूल से आने के बाद स्प्लेंडर को लेकर मैं चल देता हूँ मंडी। यहाँ आकर देखा तो हमारी लेसन तो दूसरे नंबर के होटले पर पड़ी है। इसकी मंडी होने में तो बहुत टाइम लग जाएगा। फिर मैं घूमते हुए पहले नंबर के होटले पर चला जाता हूँ। यहाँ पर तो थोड़ी सी जगह खाली पड़ी हुई थी। अपने सिकंदर में लेसन भरकर सिकंदर को लेकर चल देता हूँ पहले नंबर के होटले पर। रिविस लगाते समय ये टेम्पू थोड़ा सा ही बच जाता है, क्योंकि हमारे सिकंदर में ब्रेक नहीं आ रहे थे। बड़ी मुश्किल से ट्रैक्टर को सही जगह पर लगा देते हैं। थोड़ी ही देर में मंडी आ जाती है और आज हमारी लेसन 250 गई है। लेसन के कट्टों को भरकर मैं चल देता हूँ तुलवाने के लिए। पूरी लेसन को तुलवाकर पैसे ले लेता हूँ। स्प्लेंडर को लेकर मार्केट चला जाता हूँ। मंदिर का कुछ सामान लेकर गाँव चला जाता हूँ। मंदिर में दर्शन कर थोड़ी देर यहीं बैठ जाता हूँ। फिर गौशाला में चला जाता हूँ। सब जगह घूमकर अपने घर चल देता हूँ। जय श्री राम।